गाइस तो फिर से आ चुका है एक R15 वर्जन 4 और ये जो कस्टमर आ चुका है मैनागुड़ी से और ये वर्जन 4 कस्टमर ने सेकेंड हैंड परचेस किया था। तो इसका इंजन से छोटा सा एक नॉइज है, तो मैनागुड़ी में दिखाया था कस्टमर। तो सबसे पहले आप लोग नॉइज चेक करो। इसका इंजन का जो नॉइज़ है ना गाइस, आप लोग जो चेक किए ना, खर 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 करके एक नॉइज़ आ रहा है। तो एक्चुअली इस भाई का बाइक का हो चुका है टाइमिंग चेन खराब। तो मैनागुड़ी में कस्टमर को बताया था इसका रॉकर वगैरह सारा कुछ डैमेज हो चुका है। तो देखो गाइस, रॉकर वगैरह अगर डैमेज हो जाएगा तो बाइक चलेगा ही नहीं ठीक से, बहुत ज़्यादा नॉइज़ आएगा रॉकर के वजह से। इतना था थोड़ा सा नॉइज़ नहीं आएगा, कभी भी नहीं आएगा। और गाइस कस्टमर को एस्टिमेट दिया था 10,000 के आसपास खर्चा होगा। तो अभी हम लोग सिर्फ सिंपल काम करेंगे, सिर्फ टाइमिंग चेंज कर देंगे तो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगा काफ़ी आसानी से। तो देख सकते हो इसका मैग्नेट कवर से भी थोड़ा बहुत इंजन ऑयल का लीकेज है, तो ये भी ठीक हो जाएगा। तो अभी फाइनली बाइक को खोल लिए। तो अभी आप लोगों को टाइमिंग चेन एक्चुअली लूज कैसे हो गया, और इस कस्टमर का बाइक का 25,000 मीटर में दिखा रहा है 25,000 किलोमीटर, लेकिन बाइक चला हुआ है 40,000 के आसपास। ठीक है, किलोमीटर को थोड़ा सा माइनस करके कस्टमर के पास बाइक को सेल कर दिया। ठीक है, तो कस्टमर नॉर्मली कस्टमर का कोई भी गलती नहीं है। तो बाइक लेने का टाइम पे मैं बोलता हूँ हमेशा बढ़िया से चेकआउट करके ही खरीदना है। सेकेंड हैंड बाइक अगर परचेस करना चाहते हो तो सेकेंड हैंड बाइक परचेस करना ऐसा कोई गलत नहीं है। तो देख सकते हो इसका टाइमिंग चेन मैंने फाइनली बाहर कर दिए। तो टाइमिंग चेन बिल्कुल लूज पड़ चुका है और इसका टाइमिंग चेन का प्राइस पड़ता है 313 रुपया गाइस, ज़्यादा भी नहीं। तो अभी रॉकर वगैरह भी खोल के दिखा दूंगा, कोई भी रॉकर वगैरह में प्रॉब्लम है ही नहीं। कभी भी बाइक कोई भी सर्विस सेंटर में आए ना, तो सबसे पहले बाइक को खोल के बढ़िया से चेकआउट करके कस्टमर को एस्टिमेट दे दो। ऐसे ऊपर से देने से ना कस्टमर थोड़ा सा डर जाता है। 10,000 गाइस बहुत ज़्यादा खर्चा आ जाता है। ठीक है, एक कस्टमर ने सेकेंड हैंड बाइक परचेस किया, फिर 10,000 खर्चा करेगा तो कस्टमर को तो थोड़ा बहुत डर लगेगा ही ना। तो देख ही सकते हो मैंने सारा कुछ निकाल दिया, रॉकर वगैरह बिल्कुल सही है। छोटा सा स्क्रैच आया था कैम शेप में, कोई दिक्कत नहीं, वो चल जाएगा। तो कस्टमर को मैंने फाइनली लगा भी दिए, क्योंकि कस्टमर को चेक कराना चाहिए। क्योंकि अभी कस्टमर जैसे देख लिया इस बाइक को, कस्टमर अभी फुल्ली सेटिस्फाई हो चुका है, मेरा बाइक पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अभी टाइमिंग चेन लगा देंगे तो प्रॉब्लम आसानी से सॉर्ट आउट हो जाएगा, बहुत ही कम खर्चा में। इंजन का नॉइज़ भी बंद। कभी भी टाइमिंग चेन लगा रहे हो या रॉकर लगा रहे हो तो सही से टाइमिंग भी एडजस्ट करना पड़ेगा। टाइमिंग अगर इधर उधर हो जाएगा तो बाइक चलाने में बिल्कुल मज़ा भी नहीं आएगा और लेट स्टार्ट बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाएगा बाइक पे। तो देख सकते हो ये रहा टाइमिंग चेन। टाइमिंग चेन लगाने में कोई भी झमेला नहीं है इस बाइक में, काफ़ी आसानी से टाइमिंग चेन फिटिंग हो भी जाता है। और एक बार लगने से फिर से 40,000 50,000 किलोमीटर चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। ये रहा छोटा सा टाइमिंग। तो टाइमिंग हमेशा बराबर रखना है। टाइमिंग अगर इधर से उधर हो जाएगा तो बाइक में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाएगा। मैं हर वीडियो में बोल देता हूँ गाइस सब लोगों को। और रॉकर एडजस्ट हमेशा एक लेवल पे होना चाहिए, चारों का चारों एडजस्टेबल नट। एक लेवल पे नहीं होगा तो बाइक का माइलेज भी गिर जाएगा और पिकअप भी गिर जाएगा, और नॉइज़ तो बंद ही नहीं होगा। जो टिक टिक करके एक नॉइज़ आता है ना रॉकर का, वो कभी भी बंद नहीं होगा। फाइनली अभी बाइक स्टार्ट भी हो चुका है और वो वाला नॉइज़ भी बंद पहले जैसे हो गया। जैसे नया में इंजन का साउंड आता है वैसे ही हो गया गाइस। तो आप लोग भी चेक कर सकते हो इंजन का नॉइज़। तो आप लोग साउंड चेक ही कर लिए होंगे, जब जैसा R15 का नॉइज़ आता है बिल्कुल ऐसे ही कर दिया हम लोग। तो अभी छोटा सा कस्टमर का फीडबैक भी आप लोगों को सुनाएंगे। আমরা আসলাম আজকে ময়নাগুড়ি থেকে। তো আপনার গাড়ির একটা প্রবলেম ছিল, তো ওই প্রবলেম হলো ময়নাগুড়িতে দেখাইলাম। তো অনেক টাকা বাজেট করলো। তারপরে তো দাদা ভিডিও দেখি, দাদা এখানে আসলাম, অনেক কমে হয়ে গেল আমাদের। তো কাজটা ভালো লাগছে তো? ঠিক আছে তাহলে চলো গাইস।